जॉन डीयर कंपनी का ये 5105 ट्रैक्टर है। जिस किसान भाई को लेना है तो ज़रूर संपर्क कीजिए हमारी डीलरशिप पर, या आपको सिंगल क्लीच और सिंगल पीटीओ में ट्रैक्टर मिल जाता है। हालांकि गियर की बात कर लेते हैं 4 रिवर्स और 8 फॉरवर्ड गियर मिल जाता है। लिफ्ट कैपेसिटी की बात कर लेते हैं तो 1600 kgf की आपको लिफ्ट कैपेसिटी मिल जाती है, 1600 से 2000। टायर की बात कर लेते हैं तो इसमें गुडियर कंपनी का 13 से 28 के टायर मिल जाते हैं और पावर स्टीयरिंग मिलता है। हालांकि जॉन डीयर ट्रैक्टर के सभी ट्रैक्टरों में पावर स्टीयरिंग आता है। बहुत ही शानदार ट्रैक्टर है, सामने देख सकते हो।